ट्रैफिक नियम भांगिले गणिबे अधिक जरिमाना एवं 100 कि 500 टंका नुहे देवाकू पड़िबो 1000 रु 25,000 टंका। नुआ नियम अनुसार बिना हेलमेट रे गाड़ी चलाइले 1000 टंका जरिमाना सह 3 मास लाइसेंस रद्द हेबो। बिना लाइसेंस रे गाड़ी चलाइले 5000 टंका जरिमाना देवाकू पड़िबो। गाड़ी चलाइबा बेले मोबाइल रे कथा हेले 5000 टंका, मद पी गाड़ी चलाइले 10,000 टंका जरिमाना गणिबे। द्रुत गति रे गाड़ी चलाइले 5000 टंका जरिमाना और सीट बेल्ट न पिंधि गाड़ी चलाइले 1000 टंका जरिमाना देबे। सेपरि विपदपूर्ण भावे गाड़ी चलाउथले 5000 टंका, ट्रैफिक सिग्नल भांगिले 5000 टंका जरिमाना, बाइक रे 3 जण बसी जाउथले 5000 टंका जरिमाना गणिबा को पड़िबो। एम्बुलेंस परि जरूरीकालीन गाड़ी को रास्ता न छाड़िले 10,000 टंका जरिमाना देबे। सेपरि हिट एंड रन केस रे सरकार मृतकंक परिवार को 2 लाख और आहतंक परिवार को 50,000 टंका देबे।